क्या होगा अगर एक कार के ऊपर रोड रोलर चढ़ाया जाए। आपको क्या लगता है इसमें क्या होगा? तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। और इस सेक्शन में क्या फेमस यूट्यूबर पेजी XYG ने इस वीडियो का सारा क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। तो इन्होंने पहले कार को एक गड्ढे में डाला। जब तक कार को गड्ढे में डाला है तब तक आप वीडियो को एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। जब कार गड्ढे में चली गई तो उसके बाद उसके ऊपर रोड रोलर चढ़ाना स्टार्ट किया। पहली बार में तो उसने पहले जाकर उसके आगे का शीशा तोड़ा, फिर दूसरी बार करके इसे फिर से चढ़ाया गया। तो मानो जैसे कोई खिलौना तोड़ा जाता है वैसे रोड रोलर ने उसके ऊपर चढ़ के खिलौने के बाकी उसको तोड़ डाला। आई होप कि गाइस आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आएगा प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।